Hello students, in today's session we'll see regarding the basic requirements for the pneumatic system, basic symbols of pneumatic system, application of pneumatic system and electrical elements used in pneumatic system. In previous lecture we have seen different basic requirement of hydraulic systems, the symbols of hydraulic system, application and the electric system used in the pneumatic system. So let us see friends, what is the basic requirement for the pneumatic system. We all know what is the pneumatic system. Pneumatic system is a system which is working based on compressed air. इसमें जो compressed air है उसका utilization करके हम output work achieve करते हैं. So definition wise if we see the basic or a pneumatic system is a system that uses compressed air to transmit and control energy. Most pneumatic system rely on a constant supply of compressed air to make them work. यानी कंप्रेसर के माध्यम से कंप्रेस्ड एयर को स्टोर किया जाता है और उसी एयर को कंट्रोल वाल्व के माध्यम से एक्चुएटर में सप्लाई करके आउटपुट वर्क ऑब्टेन किया जाता है. सो दिस इज द डायग्राम, यू कैन सी दिस डायग्राम. सो दिस इज द एयर इनटेक फिल्टर, द कंप्रेसर, द इंटरकूलर एंड सेपरेटर, रिसीवर, द सेकेंडरी ट्रीटमेंट, द कंट्रोल वाल्व एंड द एक्चुएटर. नाउ फ्रेंड्स, द एयर विच इज एंटरिंग टू द कंप्रेसर इज कंप्रेस्ड एंड सप्लाइड टू द रिसीवर. अब यहाँ पे कूलर और एक सेपरेटर दिया जाता है जिससे एयर का टेम्परेचर ड्रॉप हो और वॉल्यूम भी रिड्यूस हो और वॉट एवर द वेपर पार्टिकल्स प्रेजेंट इन द एयर विल बी कंडेंस्ड एंड सेपरेट इन द सेपरेटर. देन दैट एयर इज एंटर टू द रिसीवर एंड फ्रॉम रिसीवर द सेकेंडरी ट्रीटमेंट. नॉर्मली कई जगह वेरी लो प्रेशर इज रिक्वायर्ड, वहाँ पे दे प्रोवाइड ओनली द सेपरेटर और द सेकेंडरी एयर ट्रीटमेंट प्लांट ओनली, FRL यूनिट अगर आपको पता हो तो, फिल्टर रेगुलेटर यूनिट. देन द एयर पासेस थ्रू द कंट्रोल वाल्व एंड फ्रॉम कंट्रोल वाल्व इट इज़ सप्लाइड टू द एक्चुएटर. यहाँ पे टू वे एक्टिंग सिलेंडर है जो एयर के माध्यम से हम एक्चुएटर को वर्क करवा सकते हैं. नाउ लेट अस सी द डिफरेंट न्यूमेटिक सिंबल्स. एक्यूमुलेटर, एयर ड्रायर, एयर मोटर वन डायरेक्शन. अगर यहाँ पे जो ये ट्रायंगल शेप दिया है, अगर दो ट्रायंगल शेप है तो दैट इज़ द टू डायरेक्शनल फ्लो. एज यू कैन सी इट इज़ मेंशन हियर. नाउ फ्रेंड्स, व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन न्यूमेटिक एंड हाइड्रोलिक. इन इफ न्यूमेटिक हाइड्रोलिक सिंबल में आपने देखा होगा कि ये ट्रायंगल जो है वो डार्क था इन हाइड्रोलिक सिस्टम एंड न्यूमेटिक सिस्टम में ये अनफील्ड है. ट्रायंगल इज़ अनफील्ड. देन डायरेक्शन कंट्रोल वाल्व, देन एग्जॉस्ट लाइन और कंट्रोल लाइन, द फिल्टर एंड द फिल्टर विथ ऑटोमेटिक ड्रेन. दिस इज द सिंबल ऑफ ड्रेन सिस्टम. सो मेनी सिंबल आर सिमिलर टू द हाइड्रोलिक सिस्टम इन द. नाउ द चेक वाल्व, सो हियर दिस इज द चेक वाल्व. So this is the check valve, compressor,
the cylinder spring return, the single acting cylinder which is spring return, again the filter with main drain, the fix restriction, air motor which is two directional, and the lubricator. So these are the different symbols. Friends, ये सिंबल्स आपको लर्न करने हैं, याद करने हैं, ड्रॉ करके प्रैक्टिस भी करना है. इन एग्ज़ाम्स दे गिव यू द नेम एंड यू हैव टू ड्रॉ द सिंबल. और आगे हमें ये सर्किट डिज़ाइन में भी बहुत हेल्पफुल रहेंगे. सो वी शुड नो द सिंबल्स. अगेन द डबल एक्टिंग देन double acting cylinder with single fix cushioning. So here this portion, पीछे की side में जो portion दिया हुआ है, that is a cushioning portion. Again the cylinder, double acting cylinder, two adjustable cushioning. Now the arrow which is shown, arrow shows the adjustment of the cushioning and a differential pressure regulator. So this is the different symbols for the actuators. Other accessory symbols, branching, this is closed and with connected pipe, the coupling, this is fast coupling and with check valve. So friends, some of these symbols are also similar to that of hydraulic system. Now the pressure gauge, this is the pressure gauge, pressure switch, then one directional rotation, two directional rotation, the symbol shows one and two direction rotation of the motor or the compressor. Now what are the applications of pneumatic system? Friends, you may be familiar with the applications of the pneumatic system. You have also seen the applications of the pneumatic system. आप डेली लाइफ में इन आपके डेली लाइफ में आपने देखा होगा कि इफ़ यू आर ट्रैवलिंग थ्रू द BRTS बस, तो वहाँ पे जो डोर्स हैं ऑटोमेटिक कंट्रोल होते हैं, द हाइड्रोलिक सिस्टम सॉरी न्यूमेटिक सिलेंडर्स आर यूज देयर टू कंट्रोल. सो लॉट ऑफ इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन, प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस आर देयर found for the pneumatic system. The industrial robots, operation of bus doors, operation of machine tools, operation of work holding device and air tools. Now friends, what do you mean by industrial robots? You are familiar industrial robot क्या है और bus door, जैसे मैंने आपको बताया कि जो लोग आप अगर MTS से travel करते हो तो वहाँ आपने देखा होगा कि बस ऑटोमेटिकली कंट्रोल होता, बस का डोर ऑटोमेटिकली कंट्रोल होता है. मशीन टूल्स, मशीन टूल मींस फॉर एग्जांपल न्यूमेटिक हैमर है या हाइड्रोलिक न्यूमेटिक प्रेस है, मींस लॉट ऑफ अदर डिवाइसेस आर देयर जिसके थ्रू द न्यूमेटिक एयर और एयर इज यूज्ड टू ऑपरेट दैट. अब न्यूमेटिक हैमर इज़ ऑल्सो वन काइंड ऑफ मशीन टूल और हैंड टूल यू कैन से. आपने बोल्ट टाइट करने के लिए न्यूमेटिक गन भी देखी होगी, तो वो सारे इक्विपमेंट्स न्यूमेटिक टूल्स, इट कम्स अंडर द न्यूमेटिक हैंड टूल्स और मशीन टूल्स. द ऑपरेशन ऑफ वर्क होल्डिंग डिवाइस जैसे वाइस वगैरह है या फिर कोई जिग फिक्सचर है, दे आर ऑपरेटेड विद द हाइड्रोलिक प्रेस. अगर आपने देखा होगा, अगर नॉर्मल आप टायर पंचर करवाने जाते हैं तो वहाँ पे टायर को अगर रिम में से रिमूव करना है तो टायर को एक डिवाइस मशीन पे होल्ड किया जाता है, तो वहाँ पे एक फुट लीवर दिया जाता है जिससे इट विल वो टायर को रिम को होल्ड करेगा और इजीली टायर रिमूव होता है. तो ये भी एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है हमारे आसपास जो हम देख सकते हैं. वर्क होल्डिंग डिवाइस एंड एयर टूल्स, ऑल अदर टूल्स विच आर ऑपरेटेड विथ न्यूमेटिक आर कॉल्ड एयर टूल्स.
I hope it is clear to you. Now, electrical elements used in the pneumatic system, pneumatic circuit. Friends, as we have seen, the symbols or the electrical elements used in the hydraulic system, more or less they are similar. So here I have already explained you in the previous lecture the basic elements used, basic electrical elements jo pneumatic system mein use hote hain. For example, push button, limiting switch, pressure switch, solenoid, relay, timer aur temperature switch, sare more or less jo एलिमेंट्स हैं, इलेक्ट्रिकल एलिमेंट्स जो न्यूमेटिक सर्किट में यूज़ होते हैं, दे आर मोर और लेस सिमिलर विद ए हाइड्रोलिक सर्किट ऑल्सो. सो ये जस्ट विल गो थ्रू दिस, ऑलरेडी वी हैव सीन दिस ऑल पैरामीटर्स इन द नेक्स्ट, इन द प्रीवियस लेक्चर. सो ये पुश बटन स्विच है, जैसे ऑपरेट करती है कि इन ऑर्डर टू ऑपरेट द सिस्टम. लिमिटिंग स्विच ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड, इसका काम है कोई भी फंक्शन को उसका, इट इज़ ए काइंड ऑफ सेफ्टी स्विच टू कट ऑफ. देन प्रेशर स्विच, अगेन प्रेशर स्विच का काम है प्रेशर रेगुलेशन. सो द अगर एक्सेस प्रेशर हो जाता है तो सिस्टम को कट ऑफ करेगा. सो दिस इज़ हाउ द प्रेशर स्विच इज़ वर्किंग. सोलेनोइड स्विच, ये बहुत ही कॉमन यूसेज है आजकल सोलेनोइड का. एक इलेक्ट्रिक वाइंडिंग है और प्लंजर है, बेस्ड ऑन द इलेक्ट्रिकल सप्लाई द मैग्नेटिक फ्लक्स प्लंजर को फॉरवर्ड बैकवर्ड करते हैं. सो सोलेनोइड हैज़ मेनी एप्लीकेशंस, नॉट ओनली द न्यूमेटिक सिस्टम और हाइड्रोलिक सिस्टम, बट स्टिल रिले, दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट डिवाइस यूज. Which controls the time as per the set time, you can use this system. Temperature switch, again work controls the operation of the system based on the temperature. So thank you friends, I hope the session is clear to you all. Thank you for listening. I also request you all to subscribe our SSIT.Gandhinagar channel. Thank you. Thank you very much.